क्या आपने इफ्तारी में पिन व्हील समोसा की रेसिपी ट्राई की है? क्या आपके मेहमानों ने आपके हाथ से बना हुआ जबरदस्त पिन व्हील समोसा खाया है? ये इफ्तारी के लिए एक डिफरेंट किस्म के समोसा की रेसिपी है जिसको खाने के बाद मेहमान आपके हाथ चूमने पे मजबूर हो जाएंगे। ये रेसिपी इफ्तार की बाकी रेसिपियों से थोड़ी सी डिफरेंट है। इसके मेन इंग्रेडिएंट्स में कलौंजी वाली समोसा पट्टी, चिकन, मैश पोटैटो और हर्ब्स यूज किए गए हैं और फिर समोसा पट्टी को रोल करके छोटे छोटे व्हील बना के फ्राई किया जाता है। ये समोसा की रेसिपी उन रेसिपियों में से एक है कि इफ्तारी में खाने के बाद गेस्ट अपने कानों में खुसर पुसर करते हैं कि इसने बनाई कैसे होगी। आपकी मजेदार पिन व्हील समोसा की रेसिपी तैयार है। इसको नेशनल केचप में डिप करके खाएं और बहुत आला के नारे लगाएं। मजीद मजेदार रेसिपियों के लिए मेरे पेज को फॉलो कर लें।